अरे ये सुरमंडल का साज कहा जाता है, असुरमंडल का साज नहीं। वो जो आकाशवाणी कहते हैं ना, तो देखो अभी भी देखो आकाशवाणी कहा जाता है। आकाशवाणी क्यों कहा जाता है? अरे ऊंची स्टेज की वाणी है, ऊंची स्टेज का गायन कि नीची स्टेज का गान? हाँ, ऊंची स्टेज का गान आकाश कहा जाता है। इस मुख को क्या, मुख को क्या कहा जाता है? ये मुख है, इसमें से वाणी निकलती है ना। ये जो वाणी निकलती है, शब्द जो निकलता है, वो आकाश है, शंख है, मुख है। वहां से बाबा इस मुख द्वारा बाप बैठ करके, भगवान बैठ करके ये नाले सुनाते हैं। कहां से? मुख से है। इस मुख द्वारा, कौन से मुख द्वारा? इस कह के किस तरफ इशारा किया? ब्रह्मा बाबा के मुख की तरफ इशारा किया कि ये ब्रह्मा बाबा का मुख जो है ना, इसमें से जो शब्द निकल रहे हैं ना, वो क्या है? वाणी है, वाचा है, शब्द हैं। ये शब्द है कहाँ इकट्ठे हो रहे हैं सारी दुनिया में? ब्रह्मा से लेकर के ब्रह्मावत्स जितने भी हैं, 500-700 करोड़ दुनिया ब्राह्मण बनेगी ना, तो सबके मुख से जन्म जन्मांतर शब्द निकलते हैं। ये कहाँ इकट्ठे हो रहे हैं? अरे आकाश में इकट्ठे हो रहे हैं ना। हाँ, ये जो टेक्नोलॉजी अभी चल रही है, कौन सी? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसमें ये शब्द कहां से आ रहे हैं? आकाश में से आ रहे हैं ना। हाँ, तो उसको, मुख को, क्योंकि ऊपर से आते हैं ना, ये शब्द कहां से आते हैं? हाँ, ऊपर से आते हैं। अभी आकाश वाणी का अर्थ थोड़ा ही कोई समझ